नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल फिजियो हेल्थ केयर में। दोस्तों आज हम बात करेंगे कलर थेरेपी के बारे में। कलर थेरेपी में आज हम आपको बताएंगे ड्राई कफ, सूखी खांसी है तो उसमें आप कौन से कलर का इस्तेमाल करेंगे और ये कलर हमें कहाँ पर लगाना है ये हम आपको बताएंगे, और इसकी सही समय क्या होती है लगाने की ये भी आपको बताएंगे। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि हर ज़रूरतमंद को ये जानकारी पहुंच सके। तो दोस्तों बात करते हैं ड्राई कफ के बारे में, यानी सूखी खांसी है तो हमें कौन से कलर का इस्तेमाल करना है। दोस्तों सूखी खांसी है तो हमको ब्लैक कलर का इस्तेमाल करना है। ब्लैक कलर जो है हमें, ये जो हमारा थंब है, ये जो थंब के ज्वाइंट हैं, इन ज्वाइंट पर हमको ब्लैक कलर लगाना है। जोड़ों पे बिल्कुल इस तरीके से हमको ब्लैक कलर लगा देना किसी भी स्केच पेन से या मार्कर पेन से। मार्कर आपका परमानेंट नहीं होना चाहिए, नॉर्मल मार्कर पेन से या किसी भी स्केच पेन से आप ब्लैक कलर लगा सकते हैं। ये इस तरीके से आप दोनों जोड़ों पे थंब के यहाँ लगाना है। साथ में हमें पीछे की तरफ भी ब्लैक करना है इसी तरीके से, और ये हमें दोनों ही अंगूठों में लगाना है, इसमें भी लगाना है और इसमें भी लगाना है। बायलैटरल दोनों हाथ के अंगूठों में हमको ब्लैक कलर करना है दोनों जॉइंटों पे। इस तरीके को आप करेंगे तो बहुत जल्दी आपको ड्राई कफ से निजात मिल जाएगी और पहले ही दिन से आराम मिलना आपको चालू हो जाएगा। और इसका जो सही समय रहता है कलर थेरेपी का, दोस्तों कलर थेरेपी का सही समय रहता है हमें दिन में करनी चाहिए, क्योंकि दिन में ही कलर थेरेपी का ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलता है, रात्रि में रिजल्ट कम मिलता है। कलर को आप बार बार रिपीट कर सकते हैं, जैसे कि हाथ धोने में कलर छूट जा रहा है तो आप दोबारा से इसको लगा सकते हैं। ब्लैक कलर आप कोई सा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि हेडिंग का कलर हो गया, स्केच हो गया, मार्कर पेन हो गया नॉर्मल। परमानेंट मार्कर पेन का इस्तेमाल नहीं करना है और आप ड्राई कफ खांसी से निजात पा सकते हैं। दोस्तों जानकारी अच्छी लगी वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए। दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।